बोलो। नाउ सी किस तरह से ये लेफ्ट पैनल किस तरह से जोड़ने हैं आपको, ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। ये लेफ्ट पैनल है जो पकड़ा हुआ है, नीचे का स्टार्टिंग पहले घुसाएंगे उसमें लेफ्ट पैनल में। ये पेज इस छिद्र के अंदर, ये पेज घुसा के छिद्र के अंदर पेचकस से कस के इसको फिक्स कर देंगे नीचे की स्टार्टिंग को। ऊपर कर दे। इस नीचे के बेस को उठा के देखिए किस तरह से इसमें छेद में अटका के, छेद है दोनों तरफ। अब ये लेफ्ट पैनल फिक्स किया जा रहा है नीचे की बेस के लिए। लुक एट दिस, ये जो कील है किस तरह से उस छेद में बिठाने हैं, जो नीचे की स्टार्टिंग है और नीचे का जो बेस है उसमें। अब घुमा लो इसे ऊपर ऊपर। टेबल टॉप लगा लो पहले। नहीं पलट दो, नीचे कर देगा। फिक्स द टेबल टॉप फर्स्ट। अब इसका टेबल टॉप पहले फिक्स कर लें ऊपर। ये लेफ्ट साइड में रहेगा जो टेबल का, ये इस तरह से ये जो टेबल का जो ये होल दिया गया है फॉर वायर, लैपटॉप की जो वायर जो नीचे सॉकेट में जाएगी, तो ये लेफ्ट साइड में रखेंगे आप। अब किस तरह से उन पेज जो है उनको कैसे फिक्स करेंगे, लुक एट दिस। ये पेज लगाएंगे इसमें और इसको स्क्रू के साथ कस दिए जाएंगे। अब इसको उल्टा करें टेबल को, ताकि नीचे का जो बेस है उसको प्रॉपर्ली फिक्स किया जाएगा। इसको 180 डिग्री पे घुमा दें। और जो ये जो छेद देख रहे हैं इसमें आपने इस तरह के पेज डालो। एक सेकेंड दिखा। इस तरह के पेज इसमें डालेंगे आप। और उसको फिक्स कर देंगे। इसको लॉक कर दिया जाएगा। सारे के सारे करना।